ओके जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो आज हमारा जो टॉपिक है दैट इज़ अबाउट द हार्ट साउंड्स। ठीक है जी, तो कल हमने डिस्कस की थी। मैं थोड़ा सा आप लोगों को बताता चलो, कल हमने ये वाला लूप डिस्कस किया था। वी ऑलरेडी डिस्कस द प्रेशर, वॉल्यूम एंड कार्डियक साइकिल्स। तो होप दिस टॉपिक विच आई ऑलरेडी कवर द यू पीपल विल एंजॉय दैट। ठीक है, तो अभी हम जो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे आज के लेक्चर में, तो दैट इज़ अबाउट द हार्ट साउंड्स। और हार्ट साउंड्स के साथ साथ हम ये वाला जितना एरियाज है उसको इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे डिटेल से। सबसे पहले तो देखें इस वन हार्ट साउंड ये कब प्रोड्यूस होती है। इट इज प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ माइट्रल वाल्व एंड ऑफ ट्राइकस्पिड वाल्व। तो जो माइट्रल वाल्व है, ठीक है, और ट्राइकस्पिड वाल्व, इनको हम एवी वाल्व कहते हैं। इन दोनों के क्लोजर से जो साउंड आती है उसको हम एस वन हार्ट साउंड कहते हैं। एंड एस वन हार्ट साउंड लाउडेस्ट एट द माइट्रल एरिया। तो माइट्रल एरिया के अंदर ये सबसे लाउडेस्ट होता है। और जो एस टू हार्ट साउंड है दैट इज प्रोड्यूस इन द अयोटिक एंड पल्मोनरी वाल्व क्लोजर। और इन दोनों को, मतलब जो एयोटिक वाल्व है, ठीक है, अयोटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व, इन दोनों को हम सेमिलुनर वाल्व कहते हैं। तो देखिए, अगर आप लोग इस तरह कहें कि माइट्रल वाल्व एंड ट्राइकस्पिड वाल्व बोथ आर नोन एज एवी वाल्व, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व। तो अगर आप लोग इसका आंसर ऐसा करें कि एस वन हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस बाय द क्लोजर ऑफ एवी वाल्व, तो फिर भी ठीक है। और ये जो अयोटिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व है इनको हम सेमिलुनर वाल्व कहते हैं। तो जो एस टू हर्ट साउंड है वो सेमिलुनर वाल्व की क्लोजिंग से प्रोड्यूस होती है। ठीक है जी। अब जो एस थ्री हर्ट साउंड है दैट इज प्रोड्यूस ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। अब देखिए, मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम बताया था, फॉर एग्जांपल अगर हम इसकी एक डायग्राम यहाँ पर ड्रा करें, दिस इज फॉर एग्जांपल सिंपल डायग्राम। ये एक डायग्राम है जिसमें आप लोगों को ये चीज़ आनी चाहिए, दिस इज अ फोर चेम्बर्ड हार्ट। उसमें ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग यहाँ से देखें, when the ventricle is relaxed, और जब एट्रिया से ब्लड जोर से आता है इन द वेंट्रिकल, जब लेफ्ट एट्रिया एम्प्टी होती है लेफ्ट वेंट्रिकल में, सो माइट्रल वाल्व विल बी ओपन। और जो हाई स्पीड के साथ जो ब्लड है जब लेफ्ट एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ आती है, और इस वेंट्रिकल की फिलिंग के दौरान जब ब्लड इसकी वाल के साथ टकराती है, दैट विल प्रोड्यूस एस थ्री हार्ट साउंड। ठीक है जी। एस थ्री हार्ट साउंड जो है लेफ्ट लेटरल पोजीशन में हम ज्यादातर सुन सकते हैं। लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट कि दिस साउंड इज ऑलवेज रिलेटेड विद इंक्रीज फिलिंग प्रेशर, which is classically seen in mitral regurgitation, aortic valve regurgitation, and heart failure, even thyrotoxicosis. Thyrotoxicosis is a condition which is characterized by increased T3 and T4 हार्मोन। लेकिन जो बायोलॉजिकल एक्टिव हार्मोन है वो T3 है। तो थायरोटॉक्सिकोसिस इज अनदर नेम ऑफ हाइपरथायराइडिज्म। और आप लोगों को पता है जब T3 का लेवल ज्यादा होगा तो बीटा वन एक्टिवेशन ज्यादा होगी, हार्ट के अंदर प्रेशर ज्यादा होगी, क्योंकि बेजल मेटाबॉलिक रेट बढ़ती है, उससे भी जनाब क्या होता है, एस थ्री प्रोड्यूस होता है। लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसी है जहाँ पे हम एस थ्री को कंसिडर करते हैं नॉर्मल, लाइक चिल्ड्रन के अंदर। और दूसरी बात, यंग एडल्ट्स में जो एथलीट्स होती है, प्रेगनेंसीज होती है, इनके अंदर एस थ्री हार्ट साउंड इज कंसिडर्ड नॉर्मल। अब यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि एक्चुअली स्त्री हार्ट साउंड अगर पैथोलॉजिकल ले लें, तो ये तो हमने एक बात की है थायरोटॉक्सिकोसिस, माइट्रल रिगर्जिटेशन। लेकिन मोस्ट कॉमन जो आप लोगों ने यहाँ से याद रखनी है कि स्त्री हार्ट साउंड जो पैथोलॉजिकल कंडीशन में आता है दैट इज डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी। तो इसका मतलब ये है कि कार्डियोमायोपैथी है थ्री टाइप्स, वन इज डायलेटेड, another is hypertrophic obstructed and restrictive cardiomyopathy। तो जो डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी है उसके अंदर जो मोस्ट कॉमन एबनॉर्मल साउंड आता है दैट इज कॉल्ड एस थ्री हार्ट साउंड। एस फोर हार्ट साउंड क्या होता है, मैं थोड़ा सा इस पे बात करता चलूँ। देखिए, कभी कभार क्या होता है, फॉर एग्जांपल इफ दिस इज अ हार्ट, अगर हम सिंपल एक हार्ट की डायग्राम ड्रा करें, तो आप लोग इसको और से देखें कि जो एस फोर हार्ट साउंड है इसकी मैकेनिज्म क्या है। वेरी वेरी इजी टू अंडरस्टैंड। अब यहाँ पे याद रखें, दिस इज लेफ्ट एट्रियम, दिस इज लेफ्ट वेंट्रिकल, और यहाँ पे ये माइट्रल वाल्व है। ठीक है, दिस इज दी माइट्रल वाल्व। नॉर्मल फिजियोलॉजी के मुताबिक कि अगर लेफ्ट एट्रियम से ब्लड नीचे लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाए, देन माइट्रल वाल्व हैज टू बी क्लोज। ठीक है, ताकि वो बैकवर्ड फ्लो को क्या करे, प्रिवेंट करे। लेकिन इन सम पेशेंट इस वेंट्रिकल के अंदर जो सेप्टम है, इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम, इसकी हाइपरट्रोफी होती है। मतलब सेप्टम के अंदर जो मसल है उसकी साइज बढ़ जाती है, जिसकी वजह से जो ल्यूमेन है वो अंदर सीनियर हो जाता है। फिर जब लेफ्ट वेंट्रिकल, अब ये जो इंक्रीज इन द साइज ऑफ मसल है दैट इज कॉल्ड हाइपरट्रोफी, वेरी इंपॉर्टेंट। और इस हाइपरट्रोफी की वजह से
मतलब वेंट्रिकल की जो ल्यूमेन है वो नैरो होता है, तो आगे ब्लड का जाना भी कम होता है। सो दैट इज हाइपरट्रोपिक ऑब्स्ट्रक्टेड। और इसको हम, ये हार्ट के मसल का इशू है तो कार्डियो फॉर हार्ट, और मसल के लिए मायोपैथी। तो इसका मतलब ये है कि हाइपरट्रोपिक ऑब्स्ट्रक्टेड कार्डियोमायोपैथी, ये हम डिस्कस करेंगे। ऑटोसोमल डोमिनेंट कंडीशन है। इसमें वेंट्रिकल की जो सेप्टल मसल है उसकी हाइपरट्रोफी होती है। तो फिर अंदर से जो वेंट्रिकल है इसका ये जो ल्यूमेन है वो बिल्कुल क्या हो जाता है, नैरो। फिर जब ब्लड लेफ्ट एट्रियम से आती है तो इट कैन नॉट अकोमोडेट बाय द स्मॉल ल्यूमेन। तो ब्लड क्या होता है, नॉर्मल ब्लड इस कम ल्यूमेन पे ज्यादा होता है, तो फिर ब्लड यहाँ से वापस एट्रियम की तरफ जाता है। और इस रीगर्जिटेटिंग ब्लड के खिलाफ जब लेफ्ट एट्रियम कंट्रैक्ट करता है, इसकी क्लिक होती है, that will lead to a sound that is called a spore. A spore heart sound is all the time they considered as pathological. तो यहाँ पे turbulence blood by entering stiffened left ventricle, जो hypertrophied ventricle है, that is stiffened ventricle do not relax properly, ठीक है, इसमें diastolic failure होता है। दूसरी बात, बेस्ट हार्ट एट द पेशेंट लेफ्ट लेटरल डिक्यूबिटस पोजीशन। अगर हम पेशेंट को लेफ्ट लेफ्ट साइड पे लेटरल पोजीशन पे लेटाए तो S3 भी हमें सुनने को मिलता है, S4 भी। और ये हाई एट्रियल प्रेशर की वजह से होता है, ठीक है जी। दैट इज एसोसिएटेड विद नॉन कंप्लायंस ऑफ द वेंट्रिकल। इसका मतलब ये है कि ये तब होता है जब वेंट्रिकल के अंदर मसल की हाइपरट्रोफी होती है और जो वेंट्रिकल है वो प्रॉपर रिलैक्स ना करे। इम्प्रॉपर रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल इज नोन एज वेंट्रिकुलर नॉन कंप्लायंस, उसके अंदर होता है, मोस्ट कॉमनली सीन इन हाइपरट्रोपिक ऑब्स्ट्रक्टेड कार्डियोमायोपैथी। इसका मतलब ये है, S1 S2 याद रखें ये दोनों वाल्व की क्लोजर से आती है। S3 हार्ट साउंड रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल की वजह से, जब ब्लड तेजी के साथ वेंट्रिकल की वॉल्स को टकराती है तो S3 प्रोड्यूस होता है। और जो S4 हार्ट साउंड है, ये जब वेंट्रिकल में ब्लड आए और ल्यूमेन छोटा होने की वजह से सेम ब्लड वापस रिगर्जिटेट हो रहे, उसके खिलाफ जो लेफ्ट एट्रियम की क्लिप होती है, कंट्रैक्शन, दैट प्रोड्यूस ऑफ S4 हार्ट साउंड इज ऑलवेज पैथोलॉजिकल। अब इसके बाद हम डिस्कस करने जाएंगे डिटेल से इस चीज़ को कि इसका मतलब क्या है, इसकी डिटेल क्या है। इसके लिए आप लोग को ये डायग्राम पता होना चाहिए। अभी थोड़ा सा मैं आप लोग को बताता चलूँ कि डायग्रामेटिकली इस चीज़ को हमने कैसे देखना है। तो देखिए, इसी छोटे से डायग्राम पे, सिंपल डायग्राम पे फोकस करेंगे तो ये सारी चीज़ क्लियर हो जाएगी। देखिए, दिस इज फॉर एग्जाम्पल, ये साइड अगर हम ले लें, दिस इज कॉल्ड दी लेफ्ट एट्रियम, क्योंकि इसके सामने जो है वो लेफ्ट एट्रियम के सामने राइट एट्रियम है। दिस इज द लेफ्ट वेंट्रिकल, उसके सामने राइट वेंट्रिकल होता है। अब प्लीज एवरीवन फोकस हियर कि वी विल डिस्कस कि व्हाट आर दोज इवेंट्स दैट इज अकरिंग इन द हार्ट ड्यूरिंग वन सिस्टोल एंड वन डायस्टोल। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। एक्चुअली हम वेंट्रिकुलर सिस्टोल और वेंट्रिकुलर डायस्टोल की बात करेंगे। तो और से सुने, जब ब्लड लेफ्ट एट्रियम से वेंट्रिकल में आती है तो वेंट्रिकल से आगे जो एयोर्टिक वाल्व है वो ऑलरेडी क्या होता है, क्लोज होता है। तो एयोर्टिक वाल्व हियर इज क्लोज, और जब ये क्लोज होता है तो वेंट्रिकल रिलैक्स होते हैं और ब्लड नीचे आ जाता है। व्हेन द ब्लड रीचेस इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल, तो जिस तरह लेफ्ट एट्रियम से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगी, इसी तरह राइट एट्रियम से ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाएगी। तो मतलब एक एट्रिया से एक वेंट्रिकल में ब्लड जाना, इस मीन के एट द सेम टाइम दोनों साइड पे सेम चीज हो रही है। तो जब ब्लड, ये ब्लड नीचे आ जाती है और वेंट्रिकल ब्लड से फुल हो जाता है और एट्रिया के अंदर ब्लड कम हो जाती है, तो द एट्रियल बिकम वेरी वेरी लेस प्रेशर आई, तो यहाँ पे जो माइट्रल वाल्व है ये क्लोज हो जाती है। अब और से सुने, अब वेंट्रिकल ब्लड से भर गई है, इस पे वेंट्रिकल ने अभी कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट करनी है, लेकिन अभी तक एयोर्टिक वाल्व जो है वो ओपन नहीं है, ये भी क्लोज है, ये भी क्लोज हो गया। तो मतलब अब वो वॉल्यूम वेंट्रिकल के अंदर जिसके साथ न वॉल्यूम ऐड हो रही हो न उससे डिलीट हो रही हो, जिस पे वेंट्रिकल अपनी कंट्रैक्शन स्टार्ट करे, उसको हम आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन कहते हैं, यहाँ पे लिखा है। तब देखे, जब माइट्रल वाल्व यहाँ पे क्लोज होता है तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। व्हेन द माइट्रल वाल्व इज क्लोजेस, प्लीज रिमेंबर इन द एग्जाम, जब ये क्लोज होता है तो एयोर्टिक वाल्व तो स्टिल क्लोज है, तो ब्लड जो है दिस वेंट्रिकल नाउ एक्ट एज अ क्लोज चेम्बर, तो सारा का सारा ब्लड किधर है, लेफ्ट वेंट्रिकल में, जिस पे वेंट्रिकल जो है अब कंट्रैक्शन स्टार्ट करेगी तो उसमें प्रेशर बढ़ेगी। तो जब माइट्रल वाल्व क्लोज होगा तो मतलब वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। एक वक्त आएगा कि फिर अयोटिक वाल्व ओपन हो जाता है। ये जो मैंने आप लोगों को स्ट्रेट जो ऊपर की तरफ लाइन शो की है, ये आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन है। आई होप दिस मेक सेंस, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके बाद जब ये कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट करेगी तो फिर आगे एयोटिक वाल्व पे
प्रेशर लगेगी, अयोटिक वाल्व विल बी ओपन। तो लेफ्ट वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो अयोटा के जरिए जनाब आगे जाएगी, देन अयोटिक वाल्व विल बी ओपनिंग, लेकिन ओपनिंग ऑफ द वाल्व डू नॉट प्रोड्यूस एनी साउंड, प्लीज रिमेंबर दिस। अब जब ब्लड बाहर जाएगी इनिशियली दैट इज कॉल्ड रैपिड इजेक्शन। अब देखिए ये जो कर्व है इसका मतलब ये है कि अब जो ब्लड है उस बाहर जा रही है, तो ये मजीद ऊपर नहीं जाएगी क्योंकि जो प्रेशर है वो कम होगी क्योंकि ब्लड इजेक्ट हो रही है। और इसके बाद जनाब जब ज़्यादा ब्लड जाएगी आखिर में ब्लड जाएगी लेकिन वो थोड़ा स्लो जाएगी, तो उसको हम रिड्यूस इजेक्शन कहते हैं। तो दो बातें और से सुने, यहाँ पे जब लेफ्ट एट्रियम से ब्लड वेंट्रिकल में आया तो वेंट्रिकल के अंदर जब ब्लड पूरा का पूरा आया और लेफ्ट एट्रिया खाली हो गया तो माइट्रल वाल इज क्लोज और स्टिल अयोटिक वाल भी क्या है, क्लोज है। तो इस वॉल्यूम पे वेंट्रिकल ने इनिशियली कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट की है, तो इनडायरेक्टली वेंट्रिकुलर क्या स्टार्ट हो गया है, सिस्टोल। द फर्स्ट फेज ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल इज आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन। और जो वेंट्रिकल इतना जोर लगाए कि वो 80 mmHg से ज्यादा हो जाए, देन अयोटिक वाल विल ओपन, द ब्लड विल आउट, तो रैपिड इजेक्शन देन रिड्यूस इजेक्शन होती है। इसके बाद जब ब्लड सारा का सारा आगे चला जाता है तो फिर वेंट्रिकल एम्प्टी हो जाता है। अब वेंट्रिकल ने दोबारा रिलैक्स होना है, लेकिन जब वो रिलैक्स होता है तो अयोटिक वाल्व क्लोज होता है। अब ऊपर माइट्रल वाल्व भी स्टिल क्लोज है, ये भी क्लोज है, लेकिन अब इसने ब्लड सारा का सारा निकाल दिया है, लेकिन सम अमाउंट ऑफ द ब्लड रिमेन इन द लेफ्ट वेंट्रिकल। अब वो वॉल्यूम ऑफ द ब्लड जिस पे लेफ्ट वेंट्रिकल रिलैक्स करे लेकिन जिसमें न कोई ब्लड ऊपर से आए न जाए, इसको आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन कहते हैं। और आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन जो होते हैं उसमें जो लेफ्ट वेंट्रिकुलर प्रेशर है वो कम हो जाती है क्योंकि वॉल्यूम ऑफ द ब्लड कम होता है। और यहाँ पे जब आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन स्टार्ट होती है तो अयोटिक वाल्व क्या होता है, क्लोज होता है। एंड दिस क्लोजर ऑफ अयोटिक वाल्व विल प्रोड्यूस अ साउंड जिसके नीचे हम यहाँ से पढ़ेंगे, दैट इज कॉल्ड S2 हर्ट साउंड। क्योंकि माइट्रल वाल्व क्लोजर प्रोड्यूस S1 हर्ट साउंड और जो एयोटिक वाल्व क्लोजर है वो प्रोड्यूस S2 हर्ट साउंड, ठीक है जी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो आप लोगों ने याद रखनी है, इवन इन द प्रीवियस अप्रैल आई अल्हम्दुलिल्लाह पास माई MRCP यूके एग्जाम, उसके अंदर ये क्वेश्चन आया था इवन के, देखे मैं ये नाम इसलिए मेंशन कर रहा हूँ, दिस इज द वेरी वेरी टफेस्ट एग्जाम इन द वर्ल्ड बिकॉज इट्स स्पेशलिटी एग्जाम फॉर द यूके। अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर्ड पार्ट 1 इन द फर्स्ट अटेम्प्ट। तो MRCP के अंदर ये क्वेश्चन आया था कि डायक्रोटिक नोच ये हमें क्या शो करता है। अब गौर से सुने, एक्चुअली जब लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड सारा का सारा निकल जाए और अयोटिक वाल्व क्या रहो, ओपन, तो फिर बाद में क्या होगा, जब ये वेंट्रिकल रिलैक्सेशन में जाते हैं और अयोटिक वाल्व बंद होता है तो प्रेशर की वजह से अयोटिक वाल्व जो है उसकी जो कस्प है वो थोड़ा सा मतलब ब्लिप कर जाती है, मतलब यह है कि थोड़ा सा बाहर की तरफ आती है, जिसकी वजह से एक यहाँ पे नोच आता है ये वाला, जिसको हम अयोटिक डायक्रोटिक नोच कहते हैं। लेकिन एग्जाम के अंदर जो MRCP में क्वेश्चन था वही था कि डायक्रोटिक नोच शोज विच ऑफ द फॉलोइंग, तो उसमें देखा था माइट्रल वाल्व क्लोजिंग, माइट्रल वाल्व ओपनिंग, aortic valve closing and aortic valve opening। तो प्लीज रिमेंबर डायक्रोटिक नोच ऑलवेज शोज aortic valve closing। और जब aortic valve क्लोज हो जाए तो वेंट्रिकल रिलैक्स करेगी, तो आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। अब जब ये लेफ्ट एट्रिया भर चुकी होगी तो फिर ब्लड नीचे देगी तो माइट्रल वाल्व ओपन होगी, तो फिर जब तेजी के साथ ब्लड वेंट्रिकल में आएगी तो वो रैपिड फिलिंग है। इसका मतलब यह है कि रैपिड फिलिंग क्योंकि माइट्रल वाल्व इज नाउ ओपन। इसका मतलब यह है कि जब यहाँ पे रिलैक्सेशन में चली गई तो लेफ्ट वेंट्रिकुलर जो प्रेशर है वो कम होती रही, अ टाइम कम दैट माइट्रल वाल इज ओपन, और जब माइट्रल वाल ओपन होगी तो ब्लड फिर जनाब वेंट्रिकल में आएगी, और जब ज्यादा ब्लड आएगी तो फिर लेफ्ट एट्रियम में दोबारा ब्लड कम होगी तो ये माइट्रल वाल क्लोज हो जाएगा। अब माइट्रल वाल भी क्लोज हो गया और एयोर्टिक वाल स्टिल क्लोज है, और अब ब्लड सारा का सारा लेफ्ट वेंट्रिकल के पास है, तो फिर यहाँ से दोबारा वेंट्रिकल सिस्टोल स्टार्ट करेगी, जो ये पीक दोबारा से आएगी, ठीक है। सो दिस इज व्हाट ऑल अबाउट द डायग्रामेटिक व्यू ऑफ वन वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल। अब आते हैं इनकी मैकेनिज्म पे। अगर हम माइट्रल वाल्व की बात करेंगे तो एट द सेम टाइम ट्राइकस्पिड वाल्व की भी क्लोजर होती है। अगर हम एयोटिक की बात करें तो एट द सेम टाइम पल्मोनरी वाल्व की भी क्लोजिंग होती है। लेकिन रिमेंबर कि यहाँ पे जब माइट्रल वाल्व क्लोज होता है तो देयर इज S1 हर्ट साउंड, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन जब एयोटिक वाल्व क्लोज होता है तो देयर विल बी S2 हर्ट साउंड। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पे देखें, जब एयोटिक वाल्व क्लोज होता है नाउ वेंट्रिकल इज रिलैक्स, जब वेंट्रिकल रिलैक्स होंगे क्योंकि ब्लड सारा का सारा बाहर निकलता है, वेंट्रिकल रिलैक्स होते हैं तो एयोटिक वाल्व बिकम क्लोज, और जब ये क्लोज होता है तो लेफ्ट एट्रियम से तेजी के साथ ब्लड नीचे आना शुरू करता है और उस स्पेस को हम
रैपिड फिलिंग फेज कहते हैं। और अगर ये ब्लड बहुत तेजी के साथ आए, हाई प्रेशर के साथ आए, अर्ली डायस्टोलिक फेज में, इट विल स्ट्राइक द वॉल ऑफ वेंट्रिकल विच विल प्रोड्यूस द S3 हर्ट साउंड। और अगर यहाँ पे हम देखें जो माइट्रल वाल्व है, अगर ये क्लोज ना हो जाए, अब नॉर्मली जब ये क्लोज होगी तो आगे चलेगी, अगर ये क्लोज ना हो जाए तो फिर बैकवर्ड फ्लो की वजह से इस तरह, अगर ये माइट्रल वाल्व नॉर्मली जो क्लोज होना था क्लोज ना हो जाए, यहाँ से ब्लड बैकवर्ड फ्लो करेगी एट्रिया की तरफ, और यहाँ पे एक क्लिक आएगी जिसकी वजह से एट्रियल क्लेक्सिक साउंड आती है, दैट इज S4 हर्ट साउंड। तो देखिए आप लोगों को मैंने इसी के ऊपर S4 हर्ट साउंड भी समझा। तो प्लीज रिमेंबर टू थिंग्स, द मोस्ट इंपॉर्टेंट, S1 is produced due to the closure of mitral valve and tricuspid valve. S2 is produced due to the closure of aortic valve and pulmonary valve. S3 is produced when high-speed blood striking the wall of ventricle. S4 heart sound is produced when the regurgitating blood flow and strike against the wall of ventricle. तो उसको हम क्या कहते हैं? S4 heart sound कहते हैं। ठीक है जी। So this what all about the most important one. अब इसके बाद जनाब नेक्स्ट कंडीशन की तरफ जाते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग देखें कि व्हाट इज दिस, दैट इज कॉल्ड JVP, जुगुलर वीनस प्रेशर। अब इसको थोड़ा सा पढ़ते हैं। आई वांट टू अरेंज दिस वन एंड नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द JVP। अब इसी के ऊपर हम JVP को डिस्कस करेंगे, तो इससे आप लोग ये जो डायग्राम है ये मजीद क्लियर हो जाएगी। देखिए JVP इनडायरेक्टली हमें क्या बताती है, थोड़ा सा मैं यहाँ पे साइड पे एक्सप्लेन करूँ। फॉर एग्जांपल दिस इज दी हार्ट, अगर ये हार्ट है फॉर एग्जांपल, तो आप लोगों को पता है हार्ट के अंदर हाउ मेनी चेम्बर्स, 4 चेम्बर्स आर देयर। इसमें जो ये वाला चेम्बर है दिस कॉल्ड दी राइट एट्रियम, क्योंकि इसके सामने ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि इसके सामने लेफ्ट एट्रियम है, और यहाँ पे जनाब क्या है, सुपीरियर वीना केवा है, दिस इज कॉल्ड दी सुपीरियर वीना केवा। अब मोस्ट इंपोर्टेंट ये है कि जो सुपीरियर वीना केवा है, इट टेक द वीनस ब्लड फ्रॉम अपर पार्ट ऑफ द बॉडी एंड दे ड्रेन इनटू द राइट एट्रियम। लेकिन इस सुपीरियर वीना केवा के अंदर एक वेन डायरेक्टली ड्रेन करती है जिसको हम इंटरनल जुगुलर वेन कहते हैं। तो जो प्रेशर इंटरनल जुगुलर वेन में है वही प्रेशर डायरेक्टली ट्रांसफर होता है कहाँ पे, सुपीरियर वीना केवा, और वही प्रेशर फिर राइट एट्रियम में जाता है। तो अगर आप इस एनाटॉमी को थोड़ा सा और से कोरिलेट करें कि एक्चुअली इंटरनल जुगुलर वेन दे ड्रेन इनटू सुपीरियर वीना केवा, सुपीरियर वीना केवा ड्रेन इनटू द राइट एट्रियम। तो जब हम जुगुलर वीनस प्रेशर देते हैं तो इसका मतलब यह है कि जुगुलर वीनस प्रेशर मीन सुपीरियर वीना केवा प्रेशर, इट मीन राइट एट्रियम। इसलिए JVP मीन राइट एट्रियल प्रेशर कर्व। इसका मतलब यह है कि JVP के जरिए हम ये प्रेशर मालूम करते हैं कि राइट एट्रियम में प्रेशर कितनी है। ठीक है। अब देखिए उसको देखने के लिए एक आसान सी ट्रिक है वो आप लोगों ने याद रखनी है। असल में होता यह है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे राइट एट्रियम विल गिव ब्लड इनटू द राइट वेंट्रिकल, राइट एट्रियम ब्लड राइट वेंट्रिकल को देगी। यहाँ पे जो वाल्व है उन दोनों के दरमियान, दैट इज कॉल्ड ट्राइकस्पिड वाल्व। ठीक है जी। अब जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये होता क्या है कि जब राइट एट्रियम के अंदर ब्लड आती है तो राइट एट्रियम विल कॉन्ट्रैक्ट, और जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो यहाँ पे तो सुपीरियर वीना के बाद राइट एट्रियम के दरमियान कोई वाल नहीं है, तो जब ये कंट्रैक्ट करेगी तो थोड़ा सा बैकवर्ड प्रेशर किस पे जाएगी, राइट एट्रियल कंट्रैक्शन विल गिव अ लिटिल बिट राइज इन प्रेशर ऑन सुपीरियर वीना केवा, और वो प्रेशर हमें कहाँ पे फील होगी, इंटरनल जुगुलर वेन में। तो एक्चुअली इंटरनल जुगुलर वेन में हमें जो प्रेशर मिलेगी इसकी वजह से ये स्लोप थोड़ी सी जनाब इस तरह देखें ये ऊपर आएगी। अब ये जो स्लोप ऊपर की तरफ जा रही है जिसको हम JVP के अंदर क्या कहते हैं, ए वेव। ए स्टैंड पर ए फॉर एट्रियल। तो यहाँ पे देखें कि ए वेव जो JVP के अंदर है दैट इज एट्रियल कंट्रैक्शन, बट वी आर टॉकिंग अबाउट स्पेसिफिकली द राइट एट्रियम। फिर यहाँ पे प्रोमिनेंट इन द एवी डिसोसिएशन कैनन ए वेव। इसका मतलब ये है कि कैनन ए वेव ये हमें एट्रियोवेंट्रिकुलर डिसोसिएशन में मिलती है, वो हम पैथोलॉजी में डिस्कस। और अगर एट्रियल फिब्रिलेशन है जिसको हम AFib कहते हैं, AFib इज अ टाइप ऑफ एट्रियल एरिथमिया, उसमें वेंट्रिकल इतनी फ्लिकरिंग करेगी कि प्रोमिनेंट कंट्रैक्ट नहीं करेगी, तो ए वेव विल बी एब्सेंट। एग्जाम में याद रखें कि JVP पे ए वेव का एब्सेंट होना is most likely a clue toward atrial fibrillation। इसमें irregular pulse होता है, we will discuss it। ठीक है जी। तो JVP में जो A वेव है that is atrial contraction। अब इसके बाद जनाब नेक्स्ट क्या है कि जब एट्रिया कंट्रैक्ट होगी तो फिर ब्लड जो है आगे राइट वेंट्रिकल में जाएगी, और ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होगी तो ब्लड पूरा वेंट्रिकल में आएगी। फिर जब वेंट्रिकल भर जाएगी
तो फिर यहाँ पे ट्राइकस्पिड वाल्व क्या होगी, क्लोज। When the atria empty their blood into ventricle, now the ventricle is full of blood and the tricuspid valve will close. अब जब वेंट्रिकल जोर से कंट्रैक्ट करेगी तो बैक प्रेशर थोड़ा सा इस ट्राइकस्पिड वाल्व पे लगाएगी, उसकी वजह से ट्राइकस्पिड वाल्व जो है वो थोड़ी सी बैकवर्ड बल्ज होगी बिकॉज ऑफ कंट्रैक्शन ऑफ राइट वेंट्रिकल। तो उसकी वजह से जो वेव मिलेगी उसका नाम है सी वेव। तो सी फॉर कॉन्ट्रैक्शन, पहले ए का मतलब था ईट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, सी फॉर कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द राइट वेंट्रिकल अगेंस्ट क्लोज ट्राइकस्पिड वाल्व बल्जिंग इनटू द राइट एट्रियम। फिर से सुने, जब राइट एट्रियम से ब्लड राइट वेंट्रिकल में आ जाती है उस टाइम पे ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होता है। व्हेन मेजॉरिटी ब्लड रीच टू द वेंट्रिकल देन ट्राइकस्पिड वाल्व सडनली क्लोजेस। अब इस क्लोज ट्राइकस्पिड वाल्व के खिलाफ जब राइट वेंट्रिकल फोर्सफुली कंट्रैक्ट करेगी तो ट्राइकस्पिड वाल्व विल बज बैक टुवर्ड द राइट एट्रियम, जिसकी वजह से जनाब क्या दी है, सी वेव। अब यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट, अब वेंट्रिकल ने ब्लड आगे निकाला, अब इस टाइम पे जो एट्रिया है वो रिलैक्स करेगी, तो एट्रियल रिलैक्सेशन के दौरान प्रेशर कम होगी और वो हमें एक्स वेव की तरह नजर आएगी। तो एक्स वेव या एक्स डिसेंट जो है वो एट्रियल रिलैक्सेशन है, जिसको हम एट्रियल डायस्टोल भी कहते हैं। यहाँ पे इसलिए इन लोगों ने एक्स का मतलब रिलैक्सेशन है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो एट्रिया है वो रिलैक्स है और ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज है। ठीक है जी, इसका मतलब ये है कि इसका रिड्यूस और एब्सेंट इन ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। अगर ये ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन है तो फिर एट्रिया में बार बार ब्लड आएगी तो प्रॉपर रिलैक्स नहीं करेगी। तो जिस तरह हमने पढ़ा कि ए वेव एब्सेंट इन एट्रियल फिब्रिलेशन, इसी तरह एक्स डिसेंट इज एब्सेंट इन माइट्रल एट्रियल सॉरी ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। अब सवाल यह है कि जब एट्रिया रिलैक्स है तो फिर ऊपर से ब्लड आएगी क्योंकि रिलैक्सेशन में फीलिंग होती है, और जब ब्लड ऊपर से आएगी तो ब्लड आने की वजह से ऐसे ऐसा प्रेशर बेर बढ़ेगा। तो ये जनाब वी वेव जो होता है दैट इज दी what increase right atrial pressure due to volume against the closed tricuspid। इसका मतलब ये है कि ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज है और एट्रिया रिलैक्स है। जब ये रिलैक्स हुआ था, when एट्रिया बिकम रिलैक्स, तो इसकी जो प्रेशर है वो ऑटोमेटिकली कम हो गई थी एक्स डिसेंट। तो जब ये रिलैक्स हुआ तो ब्लड आना शुरू हो गया, तो ब्लड आने की वजह से ब्लड की वॉल्यूम बढ़ने से एट्रिया की जो प्रेशर है वो भी इंक्रीज होना शुरू हो गया, तो देयर इज वी वेव। और फिर यहाँ पे जो राइट एट्रियम है वो जोर लगाएगी ताकि वो एट्रिया जब ब्लड से भर जाएगी दैट विल फोर्सेस द ट्राइकस्पिड वाल्व टू क्लोज, और राइट एट्रिया से ब्लड फिर राइट वेंट्रिकल में जाएगी तो एट्रिया की जो प्रेशर है वो फिर कम हो जाएगी, जिसको हम वाई डिसेंट कहते हैं। और वाई डिसेंट मीन कि राइट एट्रियम एम्प्टीइंग इनटू द राइट वेंट्रिकल, की जो राइट एट्रियम है वो राइट वेंट्रिकल को एम्प्टी हो रहा है। और ये जो वाई डिसेंट है इट इज प्रोमिनेंट इन कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस बट दिस इज एब्सेंट इन कार्डियक टेम्पोनाड, क्योंकि जो कार्डियक टेम्पोनाड है उसमें फ्लूइड होती है बाहर हार्ट के बाहर, और वो फ्लूइड हार्ट को बाहर से कंप्रेस करती है, तो मतलब वो वेंट्रिकल को रिलैक्स होने नहीं देती। व्हेन वेंट्रिकल इज नॉट रिलैक्स देयर विल बी नो फीलिंग ऑफ राइट एट्रियम टू राइट वेंट्रिकल, सो देयर विल बी नो वाई वेव। सो दैट इज कॉल्ड ACXVY, दैट्स कॉल्ड JVP कर्व। तो JVP कर्व का मतलब A स्टैंड फॉर राइट एट्रियल कंट्रैक्शन, दैट इज C फॉर राइट वेंट्रिकल कंट्रैक्शन, X stand for this is atrial relaxation, V for right atrium emptying into the right ventricle, and Y descent stand for जो V है that is increase right atrial pressure due to more filling of the blood, and once the blood is filling occur a lot then Y descent meet right atrium emptying into the right ventricle। So this what all about the JVP। ECG हम आगे क्लासेस के अंदर डिटेल में पढ़ेंगे भी, लेकिन ECG में जो P वेव है इट शोज एट्रियल डीपोलराइजेशन। फिर ये जो PR है असल में क्यों है, लेकिन क्यों को हम नहीं लेते, P का हमेशा हम कंपैरिजन R से करते हैं। PR सेगमेंट जो होता है रिमेंबर दैट शोज AV नोडलिटी है, और जो QRS कॉम्प्लेक्स है ये वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन शो करता है, और जो T वेव है ये वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन शो करता है। तो एट्रियल डीपोलराइजेशन, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन, लेकिन इसमें जो एट्रियल रीपोलराइजेशन है वो नहीं होता क्योंकि इट इज हाइड बाय वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन दैट इज QRS। तो होप दिस concept makes sense and I try my best to make this very difficult concept very easy, and I hope you people will join us, people is uh, will enjoy the concept. So my mission is to provide you the best knowledge and make your concept crystal clear. Please, those students who want to join first aid proper,
like this detail each and every topic, they contact me on 0315 9019 210. My name is Dr. Sadiq, and we will provide the best platform to you guys for studying all the material what they are required in the medical field. So thank you so much, guys. See you in the next tutorial. Allah Hafiz.